कंग्रेचुलेशन दिशा जी। आपका इतना भाव है उसके लिए थैंक यू। बोलो श्री अम्बे मात की। थैंक यू। थैंक्स नीला टेलीफिल्म, तारक मेहता का उल्टा चश्मा के हमारे प्रोड्यूसर आसिफ सर और मेरे सभी को आर्टिस्ट और फेवरेट को आर्टिस्ट दिलीप जोशी सर, सब लोगों को थैंक यू। और ऑफ कोर्स मेरे पापा आए हैं, पापा थैंक यू। थैंक यू दिशा जी, कंग्रेचुलेशन।